ठहरो भाई। आ जाओ दादी, बैठ जाओ, बैठो। हाथ सेक लो। अरे कल कहाँ गई थी तू? कल मैं जंगल में चली गई देखने को माई को। कैसे का बात है? कुछ भी बात ना है, मैं तो जा रही, तेरी बहू ने बुला ले रास्ता में पे। हाँ। बोली आ जाओ दादी बैठ जाओ। अच्छा, और तू तो बहुत बड़ाई मार है, वो तो बहुत चुगली कर रही। का कह रही? रुको जरा, सबर करो। यो कह रही कि हमारी बुढ़िया तो मेरे काम ही ना भावे, जो करे कराए दोबारा करे, और तू मारे दुनिया भर की बड़ाई। हाँ जा, तुम ऐसा तो कह ही ना सके कभी। कह रही ही ना कह सके वो, ना विश्वास ऐसा ना कहेगी मेरी बहू। विश्वास ना तो बुला ले, मुँह पे कह दूँ। हाँ बुला लूंगी, ऐसा ना कह सके मैं। हाँ तो बुला तुम ले। अपनी सोचा करो, तुम्हारी बहू की बराबर बढ़िया, मेरी बहू, तुम्हारी बहू तो फालतू बढ़िया है। तुम ये सोच रही हो तुम। हाँ ना बहू मेरी बढ़िया, पर मेरी चुगली तो ना करे, ते तो चुगली और कर रही। खूब करे, तुम्हारी भी खूब करे। हाँ, ना तो बुला ले। खूब करे। हाँ, हाँ, ना लेकिन तो- वो कह रही है पप्पी की भोसड़ी में आग लगा दूं जाके। हंसने की बात ना है, अब आज बुला बुला अपनी में। हाँ बुला ले अपनी, कभी भी ना कहे। हम यहाँ कोई है नहीं, यहाँ बिना कह सके ऐसे। हाँ। हाँ हाँ बुला ले। यहाँ बुआ, हाँ, ऐसा ना कह सके। हमारी बता भी रही ना हूँ। कहे ऐसे तो। हाँ। कहाँ बात है मम्मी? हाँ। का कह रही तू कल? वो दादी नो कह रही है कि तू बुराई कर रही है इनके। मैं क्यों बुराई करूंगी? मैंने कहा बुराई कर दे? नो कह रही का काम करूं मैं बुढ़िया जो भावे ना। झूठ कह रही है, मैं ऐसे कह भी सकूंगी? अरे तू झूठ मेरी काहे माँ- बोल रही है? मेरी मम्मी के बराबर तो कोई अच्छी भी ना हो। मम्मी के बराबर अब तो झूठ बोलते, अब तो कोई तो लाज तुमको आग लगा रही हो मेरे घर में। झूठ तो हमारे दोस्ताने तोड़वाना चाह रही है, यूं कह रही ही। कहीं ना कह रही मैं ऐसे झूठ बोल अब रही तो है झूठ उनको। बोल- क्यों क्या कह रही है? नो बता तू। आज ही बदल लिया साला। लगे मैं ऐसे कह सकूंगी थे? मैं तो बढ़ाई मारूं इनके, तेरी दुनिया भर की रही कह रही है कि तेरी बुराई कर रही। मैं तो मुंह पे कह रही हूँ, कह रही ही। मैं ना गई कहीं भी ऐसे कुछ। अब पहली भाई बात तो मैंने झूठ बुलाई बोल ना रहे है। हैं। मैं तो बुलाऊंगी ना घर, मेरा क्या मतलब पड़ा ये है? झूठ बोल रहे हैं। आपकी सहेली है, आपको आप तक ही सीमित है, मेरे तक थोड़ी ना। ये सहेलाई पना तो तोड़वाना चाहे है बहू। हाँ तो ये हमारा वो बता रही है। बता तू बता कहा कैसे करूं मैं? मुझे सब कुछ पता है। जो ये आपकी सहेली है तो आपको सब कुछ बताऊंगी, तो मैंने बताऊंगी क्यों है ऐसी बात? हाँ, ना तो मैं जाने कैसे इंसान बताऊंगी ना, तो आप बता सकते बताई हैं। दे, झूठ बोले ये बहू। हैं? हाँ झूठ बोले। झूठ बोल रही है बिल्कुल। ऐसा तो कहनी भी ना चाहिए इनके। बता, मैं तेरे संग काम करवाऊं, तेरे काम में हाथ बटाऊं, तेरे बाल न खिलाऊं, तेरे झाड़ू लगाऊं, तेरे गोबर भरूं, तेरे ढोरन न नवाऊं, मैं कौन सा काम मैं हमारा करूं क्या काम निपट जाओ जल्दी? हाँ, मेरे दिमाग में गलत फहमी है बोल रही है। क्या भावे ना हैं? ये बहुत पहले झूठ तो बोले। ना भावे ना भावे, अब तो खूब करूंगा, खूब पसंद आवे इन्हें। अरे झूठ बोला बहू, है ना? हाँ। हाँ झूठ बोला तू। चल जा काम कर ले। अब करवा लिए मुंह पे यूं करो है मेरा लौड़ा कर है। लड़ाई करवा करवाना लिए। चाह रही है? हाँ, ना अब हम करवा दोनों के लिए। बीच में? हाँ सही यूं कह चाह रही रही है हूँ दादी मैं। के काम ना करें ये। ना ये बहू अब झूठ मैं बोले। बिल्कुल करूंगी ना। कल ये ही मत। सिम जाओ। अपने आप करेंगे। करो मत मत करो, करो। मैं तो सब कर लूंगी। हाँ। इकट्ठी इकट्ठी हूँ खूब। हाँ, सब कर कल लेना मैं है। बिल्कुल ना मुझे ना कहीं करूँ। की जा जरूरत। यहाँ पे बैठ जा मेरे पे, मुंह पे फर्क भी ना पड़े। करवा ली हो अब अच्छा, हमको सिखा रिया है। करूंगी। करवा के देख लियो बिल्कुल भी मुंह पे। हाँ और वह राजा अंदाज बातें और कहूंगी। अब कहाँ जा रही हैं? गई अपने घर को गुथवाना चाह रही तू? मैं तो ना चाह रही गुथवाना। हैं? गई बता तू अब ना टेंशन नहीं लेने का आपू ने ना करूं वह आज अंदाज वही तो कहूंगी। मैं क्यों कहूंगी उनसे? तो मेरी बात पे भरोसा ना बिल्कुल भी, क्यों बताओ? जब ते मुंह पे कह रही है तो का भरोसा करूं? मुंह पे कह के गई है तेरे बता। पड़ोसी की बात पे भरोसा, अपनी बहू की बात पे ना है भरोसा बिल्कुल भी। तो तेरे कुछ तो कही होगी उनसे मैं क्या वो तो कहूंगी, कह रही लड़ाई ना हो है। पेट में। वो तो चाह रही है कि हम दोनों में लड़ाई हो, हमारा घर तो अलग तू हो। भी तो चाह रही है ये दोनों बैठना उठना बंद कर दें। मैं तो तेरे ना चाह रही उनके हूँ, कहीं मैं तो क्यों बुलाया चाहूंगी। कैसे? आपकी बचपन की फ्रेंड है, मुझे पता है सब कुछ। आप वो आपको सब बात बता मैं, और आप भी उन्हें सब बात बता, तो मैं क्यों कहूंगी उनसे? मुझे पता ना, बताऊंगी आपको। तो वो इतना झूठ ना बोले। कुछ तो तेने कही होगी आज वही आ जान साइड से वही तो कहूंगी आज। कह दी हो जो के। हाँ वही तो कहूंगी आज भगत लिए बातें आज आके तो संडे ना कर दे। जब देख लियो आ जाओ वही तो कहूंगी। और हम ना चली करें जाऊंगी कुछ तो भी। मैं अपने घर देख। वाह, चली जाइए बेटा भैंस बोलेगी। मैं ना रहूंगी अपने बेटे के खूब साथ। राखूंगी खूब लोग खवाऊंगी तो अच्छा खवाऊंगी करके। हाँ अब झोरा कोई से दमनाऊ चली जाइए अकेली वहीं रहिए मेहतारी धोरे खूब चली जाइए जा। सही पकड़े हैं। झूठ बोलो
बार बार झूठ बोलो। तो फ्रेंड, आपको हमारा ब्लॉग कैसा लगा? अगर आपको हमारा कॉमेडी ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे ब्लॉग को लाइक करना, और हम आपके लिए ऐसे ही इंटरटेनिंग कॉमेडी ब्लॉग बनाते रहेंगे। अगर आपको पसंद आए तो बताना प्लीज़ कमेंट में। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।